चलिए आज हम लोग फॉली कैसे करते हैं आपको दिखाते हैं। तो आ जाइए शुरू करते हैं। यहाँ से बॉटल का साउंड करते हैं आके। ये जीतू भाई बॉटल पकड़ना करना। जो पहला फ्रिज खोलता है ना, जो पहला फ्रिज खोलता है ना, हाँ, उस पर थोड़ा झटका देना खोलने पे। देख नीचे जो बॉटल पे दूसरी गिरी है ना, ये उठाता ही है, इसको दे नीचे से वाली। नीचे थोड़ी हार्ड बॉटल है। हाँ तो वो हार्ड दे देना उसका। ये ओके यहाँ तक, इसके लास्ट वाली बॉटल का। ये अंदर जो है ना, अंदर ना बर्फ, बर्फ का है। बर्फ दूं क्या लाके? ये थैली रख के बाहर प्लास्टिक नमक ले लो। ये थैली में है, थोड़ा सा प्लेट में डाल के ना स्क्रैचिंग का साउंड आना चाहिए उसमें, है ना। चलो टेक। ये क्या है यार? छिलके? ये छिलका तो ठीक है, ये कैप के ग्लास के ऊपर कपाई ग्लास है वो। यहाँ पे तो यहाँ से छिलका सकता है। छिलके। हाँ क्योंकि अभी देखिए ना, यहाँ से छिलका निकाल रहा होगा। टेक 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 टेक। ठीक है। हाँ नहीं वो हटाना पड़ेगा ना। हाँ, ये हमारे साथ शुएब भाई है, फॉली आर्टिस्ट से। हाय, क्या हालचाल, क्या कर रहे हो आपका आजकल? आजकल बस फॉली चालू है। कौन से फिल्म का चल रहा है? अभी तो कोई केरला फिल्म का चालू है और अभी मराठी फिल्म का भी एक चालू किए। अच्छा हाँ, सही है। और आपका क्या चालू है अभी? ये एक शॉर्ट फिल्म है और एक सीरीज चल रही है, फिल्म एक मिडनाइट। सही है। बड़े लोग हैं भाई, काम बड़े रहेंगे आपके। तो गाइस ये हमारे फॉली आर्टिस्ट आकिब। हाय। क्या कर रहे हो आप अभी? आलू ईटिंग सॉन्ग। तो ये किस में यूज करने वाले हो? ये शॉर्ट फिल्म के अंदर। अच्छा ठीक है, आप काम कीजिए, हम लोग देखते हैं इसको। चलो देखो एक और लेंगे। टेक। यहाँ से लेते हो। ये आप आलू खा रहे, आपको कैसा लग रहा है इसको? एकदम कड़वा। तो क्यों खा रहे हैं इसको? टेक टेक। ओके। तो गाइस आपने देखा कितनी मेहनत करनी पड़ती है फॉली में। साउंड के लिए कच्चे आलू खाने खा रहे हैं हमारे भाई साहब, जिसका बिल्कुल भी टेस्ट नहीं, लेकिन खाना पड़ता है। पानी मंगाओ? चलो आगे। एक सेकंड, चलो आपके लिए पानी भेजता हूँ मैं।